हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए और उसे सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में दबाइए उस बेल आइकन को, जिससे कि ताकि जब भी मैं नई वीडियो डालूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो दोस्तों, जो मैंने फ़्लिपकार्ट से एक प्रोडक्ट बाय किया था वो मुझे मिल चुका है, जो कि मेरे एड्रेस पे आ चुका है। डिलीवरी बॉय ने मुझे कॉल किया था कि आपका आइटम यहाँ आ चुका है, तो आप ले जाइए। तो मैंने वहाँ से उसको ले आया और अब मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग दिखाता हूँ कि क्या क्या सर्टिफिकेशन और क्या क्या प्रोडक्ट, क्या क्या बॉक्स, क्या क्या हमको इसके अंदर मिलता है। तो चलिए दोस्तों, मैंने बॉक्स को ऑन किया। आप देख सकते हैं जो पहले ही बॉक्स के अंदर जो ब्राउन कलर का बॉक्स है उसमें लिखा है स्टेबज। तो दोस्तों, मैं बताता हूँ ये क्या है। स्टेबज एक कंपनी है जो कि अलग अलग प्रकार के प्रोडक्ट बेचती है। इसी में एक जो इसी कंपनी से मैंने प्रोडक्ट मंगाया है, जो कि इसी कंपनी ने मुझे बाय कराया है। तो दोस्तों देखिए, इसके अंदर से मैंने जब इसको अनबॉक्स किया तो इसके अंदर से क्या निकला, ये देखिए। ये रहा मेरा पॉप सॉकेट, जो कि इस पैकेट के अंदर था। ये मैंने पहले ही ब्रेक कर दिया था दोस्तों, क्योंकि मैंने चेक किया था कि है या नहीं। तो इसलिए मैंने कहा कि आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। अच्छा लगता है दोस्तों आप लोगों के साथ शेयर करना। आप तो ये देखिए, इसको मैंने ऐसे ओपन किया। अगर आप इसको अपने मोबाइल पर होल्ड करना चाहते हैं तो इसकी पिक्चर्स भी, तो इसका भी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप होल्ड कर सकते हैं और कैसे इसको होल्ड करके आपको फ़ायदा है या नहीं है। तो ये रहा पॉप सॉकेट दोस्तों। तो अगर आपको भी इसे बाय करना है अपने मोबाइल के लिए, मोबाइल पर होल्ड करने के लिए, तो इसका लिंक जो है मुझे मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। इसकी अच्छी बात यह है दोस्तों कि इसका जो प्राइस वो है, जो इसको आप बाय करेंगे तो इसको आप कैश ऑन डिलीवरी भी ले सकते हैं। इसकी डिलीवरी जो कैश की आप उसी टाइम भी कर सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों। वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और पाइए। तो ये रही कुछ पिक्चर्स दोस्तों। जैसे मैंने इसको होल्ड किया मोबाइल पर, तो आप देख सकते हैं इसकी पिक्चर्स कितनी अच्छी आती है। आप मोबाइल के बैक कवर में इसे होल्ड कर सकते हैं और आसानी से अपने हाथ पे इसको भी पकड़ सकते हैं। तो ये मैंने आपके साथ कुछ अच्छी पिक्चर्स की थी। इसकी ग्रिप काफ़ी अच्छी होती है दोस्तों। अगर आप इसे उखाड़ना चाहें तो उखाड़ सकते हैं, लेकिन उसके लिए थोड़ा सी आपको पावर लगती है और आसानी से उखड़ भी जाता है। तो थैंक यू दोस्तों, अगर मेरे इस वीडियो को देखने के लिए।